गाइस यहाँ पर वायरिंग का काम चालू है। भैया ने स्प्रिंग डाल दी है, देखते हैं कहाँ पर निकलती है। देखिएगा उस डब्बी से डाल के इस फैन बॉक्स में इन्होंने वायरिंग निकाल ली है और अब ये भैया इसमें वायरिंग बांध कर जो है कि खींचने वाले हैं। और भैया अभी देखिएगा कितना बेवकूफ़ी से काम कर रहे हैं। अभी देखिए